दो गैजेट्स जिन्हें मैंने ऑनलाइन खरीदा है। नंबर 1 है ये पेन, जो कि फोल्ड एंड अनफोल्ड होता है और इससे कहीं भी कुछ भी लिख सकते हैं। मुझे तो लगा था ये रिफिल फोल्डिंग होगी, लेकिन ये तो बहुत छोटी निकली। नेक्स्ट गैजेट है ये मिनी प्रोजेक्टर। इसके बॉक्स में एक प्रोजेक्शन टॉर्च और 3 स्क्रीन आई है। इस बटन से ये ऑन होता है और सीन को यहाँ ऐसे लगाते हैं और इसको घुमाने से सीन चेंज होते हैं। इसके प्रोजेक्शन की क्वालिटी तो अच्छी है और यूज करते वक्त मजा भी आ रहा है। इसमें सीन्स बहुत लिमिटेड है, तो शायद कुछ टाइम में आप भी इससे बोर हो जाओगे। तो बोरिंग लाइफ को मजेदार बनाने के लिए सब्सक्राइब टू टेक एफसी।